नमस्कार मित्रों। आज मैं अपना कोल्ड एंड कफ सीरीज़ का जो है मैनेजमेंट का दूसरा वीडियो बना रहा हूँ। तो इसमें हम बात करेंगे कि और क्या तरीके हो सकते हैं कोल्ड एंड कफ यानी सर्दी और ज़ुकाम खांसी को जो है ठीक करने का जो है और क्या तरीके हो सकते हैं। तो इसमें हम शुरू करते हैं सबसे पहला कि और हम क्या कर सकते हैं। तो सबसे पहला आएगा आपका कि हम हॉट वाटर जो है ड्रिंकिंग करें। ठीक है, गर्म पानी जो है दिन भर में पीते रहें। तो वो क्या करेगा, जो आपका कफ जमा हुआ है वो कम करेगा और आपको शरीर को गर्म करेगा। तो आप सर्दी और खांसी से जो है आपको आराम मिलेगा। दूसरा क्या कर सकते हैं हम कि हम स्टीम इन्हेलेशन ले सकते हैं। स्टीम इन्हेलेशन मतलब भाप ले सकते हैं, नाक के थ्रू जो अपना भाप ले सकते हैं। अगर स्टीम इन्हेलेशन का जो है मशीन आता है आप वो ख़रीद सकते हैं, या फिर घर पे भी आप नॉर्मल स्टीम इन्हेलेशन के लिए बना सकते हैं। एक भगोने में पानी रख दीजिए, वो गर्म हो जाएगा तो उसमें से भाप निकलेगी। आपको उसी भाप को अपने नाक से अंदर लेना है। एक कपड़ा ले लीजिए, ऊपर से सर को ढक लीजिए। ये अक्सर आपने किया भी होगा और देखा भी होगा। तो दूसरा ये तरीका हो गया स्टीम इन्हेलेशन का। ये एक एंटीवायरल थेरेपी टाइप का होता है। इससे जो है जो भी वायरस वगैरह होंगे वो अंदर जो है डिजेनरेट हो जाएंगे और आपको जो है जो एंटीवायरल इफ़ेक्ट है वो मिलेगा। तो आपको किसी प्रकार के एंटीवायरल ड्रग्स या गोलियां नहीं खानी पड़ेंगी और आपका जो ये सर्दी खांसी है ये भी ठीक हो जाएगा। तीसरा आते हैं, तीसरा है वार्म चेस्ट पैक, यानी गरम जो है चेस्ट पे पैक लगा सकते हैं हम। कैसे करना है इसको, एक चौड़ी चेस्ट के साइज़ की पट्टी लीजिए, छाती जितनी, इतनी चौड़ाई में जितने में आपका पूरा छाती जो है ढक जाए। इसकी एक लंबी पट्टी लीजिए और उसको जो है गोलाकार जो है रैप कर लीजिए, घुमा घुमा के जो है फोल्ड करके रैप करके जो है बना लीजिए। और उसको जो है बहुत अच्छे गर्म पानी में जो है उसको डुबाइए और उसको पूरी तरीके से अंदर तक जो है भीग जाने दीजिए। डुबो के कुछ देर तक रखिए और उसके बाद फिर उसको निकालिए, उसका पानी जो है गाड़िए अच्छे से और उसके बाद जो है उसको अपने छाती के चारों तरफ जो है आप उसको लपेट लीजिए। ठीक है, ये आप क्या करेगा, ये आपका जो चेस्ट है, चेस्ट कंजेशन है, जो सांस लेने में दिक्कत आती है, इसमें जो है आपको आराम पहुंचाएगा। कैसे आराम पहुंचाता है, ये शुरू में जो है 15 मिनट तक आपका जो है वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन करता है। अंदर जो है आपका ब्रोंकियल स्पैज्म करता है, यानी जो ब्रोंकस होता है इसमें से आपकी हवा जो है नाक के थ्रू जो है छाती में आती है। छाती में ब्रोंकस होता है, उसमें जो है हवा भरती है। तो वो जो है उसको क्या करेगा, सिकोड़ देगा। तो शुरुआत में आपको जो है वो 15 मिनट तक लगभग आपको दिक्कत होगी सांस लेने में थोड़ी थोड़ी, लेकिन उसके बाद जितना वो कम करा होगा, जितनी सरफेस एरिया को घटाया होगा, उससे कहीं ज़्यादा जो है 15 मिनट बाद जो है अपोजिट रिएक्शन जो है बॉडी करता है। तो उसमें जो है वैसो डायलेशन हो जाता है। तो पहले से कहीं ज़्यादा जो है आपकी जो सांस की नलियाँ हैं वो जो है खुल जाती हैं, तो आपको सांस लेने में आराम मिलता है। तो शुरू में घबराएं नहीं, 15 मिनट तक जो है आपको थोड़ा सा हो सकता है हल्का सा दिक्कत महसूस हो, लेकिन उसके बाद जो है आपको बहुत आराम मिलने वाला है। तो इसको कम से कम आधे घंटे से 45 मिनट तक आप करिए और ध्यान रखिएगा कि पानी अच्छा गर्म हो, ताकि पानी ठंडा ना हो। अगर लगे कि पट्टी में पानी ठंडा हो रहा है तो आप गर्म पानी थोड़ा सा ऊपर से हल्का सा उसमें डाल सकते हैं, लेकिन ये छाती में ही रहे पानी, इसका ध्यान रखें। ठीक है, और उसको जो है एक सूखे कपड़े से उसको लपेट दें, ताकि उसकी जो गर्मी है वो बाहर के मौसम से जो है ठंडी ना हो जाए जल्दी से, ताकि गर्मी जो है उसकी लंबे समय तक बनी रहे। तो ये है आपका वार्म पैक, चेस्ट पैक। अब और क्या कर सकते हैं आप कर सकते हैं कि आप गार्गलिंग कर सकते हैं। जैसे कई बार होता है कि खांसी जो है आपको आती है, तो उसके लिए आप जो है गार्गलिंग कर सकते हैं, या फिर गला बैठ जाता है या गले से भारी आवाज़ आने लगती है या फिर गले में किसी प्रकार का सूजन हो जाता है, तो आप गार्गलिंग कर सकते हैं। गार्गलिंग मतलब गरारा कर सकते हैं आप। गरारा किस चीज़ से करना है,
या तो आप सादे पानी से कर सकते हैं या फिर आप नमकीन पानी से कर सकते हैं। आप लगभग 20 ml के करीब पानी ले लीजिए और उसमें थोड़ा सा नमक मिला लीजिए। नमक की मात्रा बहुत ज़्यादा नहीं रखना है, सीमित मात्रा में, थोड़ी मात्रा में ही मिलाना है। और वो करने के बाद जो है आप मुंह में भरिए 20 ml पानी को, नमकीन पानी को, और गार्गलिंग करिए यानी गरारा करिए और फिर उस पानी को थूक दीजिए। ऐसे आप नमक पानी से भी कर सकते हैं और नहीं तो फिर आप नॉर्मल ल्यूक वार्म वाटर, हल्का गर्म पानी से जो है उससे भी आप गरारा कर सकते हैं। तो ये हो गया चौथा तरीका आपका गार्गलिंग का, सलाइन वाटर से या फिर प्लेन वाटर से। पांचवा तरीका है आपका, आप इसमें जो कर सकते हैं वो है आप चेस्ट पे जो है फोमेंटेशन ले सकते हैं। फोमेंटेशन क्या होता है? फोमेंटेशन होता है जैसे आपने अभी गीली पट्टी लगाई थी ना छाती पे, वैसे ही आपको सूखी पट्टी लगा सकते हैं। आप सूखी पट्टी तैयार करिए, जैसे तवा है, तवा ले लीजिए या कोई भी ऐसा प्लेन पैन जैसा कुछ भी ले लीजिए, गैस पे रखिए और उसमें ऐसे ही कपड़े की पट्टी जो है गर्म करके छाती पर रख सकते हैं। छाती में सामने की तरफ भी रख सकते हैं और पीछे भी रखिए, साथ में ही दोनों एक साथ रख सकते हैं। ठीक है, ये भी हमेशा जब भी रखिए तो ध्यान रखिए 15 मिनट से ज़्यादा रखना है आपको, क्योंकि शुरुआत के 15 मिनट में जब भी आप शरीर के बाहर कुछ गर्म दे रहे होते हैं तो शरीर अंदर से वो जो आपकी कैपिलरीज हैं या वेन्स हैं या फिर एयर पाइप्स हैं, सब कुछ जो है वो कॉन्स्ट्रिक्ट हो रहा होता है। कॉन्स्ट्रिक्ट मतलब सिकुड़ रहा होता है, तो वो आपको शुरू में थोड़ी दिक्कत पहुंचा सकता है। मतलब आपको महसूस होगा कि हाँ दिक्कत है, बहुत ज़्यादा खास दिक्कत नहीं महसूस कर रहा था, शुरू में थोड़ी दिक्कत दे सकता है 15 मिनट तक, लेकिन उसके बाद जितनी दिक्कत हुई थी उससे कहीं ज़्यादा जो है आपको आराम देगा, तो डरने की कोई बात नहीं है। तो ये जो है आपको अपना हॉट फोमेंटेशन जो है वो करना है। गर्म पट्टी सामने रखनी है और छाती पे भी पीछे साइड में रख सकते हैं। अगर आपके पास कपड़े नहीं हैं, पट्टियाँ नहीं हैं, तो आप हॉट वाटर बैग आते हैं, जो रबड़ का बैग आता है, इसमें पानी भर के बंद कर दिया जाता है, वैसा एक हॉट वाटर बैग आगे छाती के और एक छाती के पीछे फ्रंटल साइड में और एक बैक साइड में, वो अपने छाती पर रख सकते हैं आगे और पीछे। ठीक है, तो ये हो गया आपका पांचवा तरीका। और क्या कर सकते हैं? छठवें तरीके में आप मसाज कर सकते हैं, यानी छाती की मालिश कर सकते हैं। जनरली आप छाती को फ्रंट साइड से रगड़िए अच्छे से और बैक साइड से भी पीछे रगड़ सकते हैं। आपको रगड़ना है क्रॉस सेक्शन में, यानी गुणा का जो आकार होता है मल्टीप्लाई का, आपको उस स्टाइल में जो है आपको छाती को जो है रगड़ना है, रब करना है, यानी आगे से नीचे की तरफ और दूसरी साइड से नीचे की तरफ को जो है आपको रगड़ना है। थोड़ा फोर्सफुली रगड़ना है, जल्दी जल्दी रगड़ना है। जब भी रगड़िए तो लगभग 10 काउंट तक गिनिए, 10 बार जो है ऊपर नीचे करिए, फिर दूसरी तरफ सामने से 10 बार, इसी तरह पीछे से भी 10 बार डायगोनली और 10 बार दूसरी तरफ डायगोनली। ठीक है, इस तरह क्रॉस सेक्शन में जो है आपको मसाज मालिश करनी है। ठीक है, ये तो हो गया आपका छठवां तरीका। अभी और क्या हो सकता है कि इसमें जो है हम सन बाथ ले सकते हैं। सन बाथ मतलब धूप का स्नान कर सकते हैं। धूप का स्नान जब भी करना हो तो आपको एक चीज़ ध्यान रखनी होगी कि आप कम से कम कपड़ों में जो है धूप में जाकर आप स्नान करें, और धूप जो है अच्छी कड़ी धूप होनी चाहिए। बहुत ही हल्की धूप या ठंडी हवा चल रही है ऐसी धूप नहीं तो उसमें आपको और दिक्कत महसूस हो सकती है। तो अच्छी कड़ी धूप हो, लगभग 11 बजे के बाद की धूप जो है वो अच्छी कड़ी रहती है, तो 11 बजे आप ये सनबाथ कर सकते हैं। और भारत में जो सनबाथ का टाइम है वो लगभग 11 बजे ही होता है, क्योंकि यहाँ 11 बजे जो है अच्छी धूप होती है, तो 11 बजे आप सनबाथ कर सकते हैं। और ये लगभग कम से कम 20 मिनट जो है आप कम से कम कपड़ों में शरीर पर आप ये सनबाथ लीजिए। इससे आपकी इम्यूनिटी और स्ट्रॉन्ग हो जाएगी और आपको जल्द से जल्द जो है खांसी और सर्दी से जो है आराम मिलेगा। अच्छा, ये तो हो गया 7वां तरीका। अब और क्या कर सकते हैं 8वें तरीके के तौर पे कि आप कर सकते हैं योग निद्रा। योग निद्रा कर सकते हैं। योग निद्रा क्या होती है? यानी अपने शरीर को जो है एकदम सोना नहीं है लेकिन आराम पहुंचाना है, यानी एक ऐसी नींद जिसमें आप जगे हुए हों यानी होश में हों, लेकिन
सोए हुए जैसे बिल्कुल आरामदायक स्थिति में आपका दिमाग और पूरा शरीर जो है हो। इसके लिए क्या करना होगा आपको इसके लिए लेटना होगा और दोनों हाथों को दूर फैला दीजिए और दोनों पैरों को एक दूसरे से दूर कर दीजिए और आँखों को बंद कर लीजिए और सांसों को सामान्य गति में चलने दीजिए बिना किसी फोर्स के। यानी ना तो आपको सांस खींचनी है ना तो छोड़ने की मेहनत करनी है अपने से। जितनी स्वतः सांस चले उतना आते जाने देना है, ठीक है। उसके बाद जो है अपने शरीर के पैर के अंगूठे से लेकर सर तक के एक एक अंग को अपने दिमाग में लाइए और उसको देखिए कि वहाँ पे कोई तनाव तो और खिंचाव तो नहीं है। अगर ऐसा है तो उसको ढीला छोड़ते जाइए। शरीर का हर एक अंग एक एक करके याद करिए, दिमाग में लाइए और उसको ढीला छोड़ते जाइए। ये है शवासन, इसे शवासन भी कहते हैं और ये एक योग निद्रा का जो है पार्ट है और इस तरह से आप जो है अपनी योग निद्रा पूरी कर सकते हैं। और जब आप इसमें पूरी तरीके से सर तक के सारे हिस्सों को ढीला कर दीजिए तब फिर उस स्थिति में बने रहिए जिसमें कम से कम श्वास का लेना और छोड़ना रहे। यानी अपने तरीके से तरफ से जो है किसी प्रकार का सांस लेने और छोड़ने की कोशिश नहीं करनी है। शव आसन कहने का अर्थ ये है कि शव यानी मुर्दे की तरह एकदम। मुर्दा कैसा होता है कि किसी प्रकार का प्रयास नहीं करता है, तो आपको भी ऐसा ही स्थिति तैयार कर लेना है कि आपके शरीर में आप अपनी तरफ से जो है किसी भी अंग पर कोई प्रयास ना कर सकें। इतना जो है शव की तरह हो जाना है। शव कैसा होता है, सांस नहीं ले रहा होता है, तो आपकी सांस की गति इतनी धीमी हो जाए, आपका प्रयास एकदम इतना ख़त्म हो जाए कि आपको पता भी नहीं चले कि आप सांस ले भी रहे हैं या नहीं ले रहे हैं, या छोड़ रहे हैं या नहीं छोड़ रहे हैं। तो इस तरह से आप जो है शवासन कर सकते हैं जो कि एक योग निद्रा का ही पार्ट है। उसके बाद आप कर सकते हैं जल नीति, सूत्र नीति और कुंजल क्रिया या फिर वमन धौती। अच्छा, इन चीज़ों में जो चीज़ें आपको नहीं समझ में आई हैं, ये जो अभी आगे जो बताऊंगा वो नहीं समझ में आएगी, वो सभी चीज़ें जो हैं उनका एक वीडियो जो है वो मैं अपने पेज पर पोस्ट कर दूंगा। तो आप वो देखकर आप वो सारी चीज़ें जो है सीख भी सकते हैं कि कैसे करना है। अगर आपको सुनने से समझ में ना आए तो आप वहाँ पे देखकर उससे सीख सकते हैं। तो मैं क्या कह रहा था, जल नीति। जल नीति क्या होती है? जल नीति मतलब नाक। जल नीति यानी जल में नाक में जो है जल का प्रवेश कराना है। तो एक जल नीति पॉट आता है, आपने देखा होगा, एक ऐसा लोटा जिसमें आगे नोक जैसा निकला रहता है और एक स्टाक जैसे से जुड़ा होता है लोटा। तो वो उसमें से आगे आप नीचे करेंगे उसको तो उसमें पानी गिरता है। तो वैसा एक लोटा जो है आपको चाहिए उसके लिए। आजकल प्लास्टिक के भी आते हैं छोटे नीति पॉट्स, या फिर आप मेटल का, कॉपर का भी नीति पॉट आप कहीं से बर्तन वाले की दुकान पे जाकर भी उसको ख़रीद सकते हैं। तो वहाँ से आप ख़रीदिए नीति पॉट। उसमें हल्का गर्म पानी जिसमें थोड़ा सा बहुत चुटकी भर का नमक मिला हो, ऐसा मिला हुआ नमक वाला पानी हल्का जो गर्म हो उसमें भरिए नीति पॉट में। और पॉट भरने के बाद जो है अपना मुंह खोलिए। मुंह खोलने के बाद मुंह से सांसें लीजिए और छोड़िए जब भी ज़रूरत पड़े। अगर नहीं ज़रूरत है तो मत लीजिए, थोड़ी देर के लिए रोक दीजिए। अगर फिर ज़रूरत पड़े तो मुंह से ही खींचिए, मुंह से छोड़िए। और उस जो नीति पॉट का जो टिप है उसको दाहिनी नाक पे रखिए और शरीर को आधा 90 डिग्री पे आगे झुक जाइए और गर्दन को भी 90 डिग्री पे झुका दीजिए। और फिर दाहिनी नाक से पानी डालिए बिना किसी प्रयास से। सांसों को नाक से खींचना नहीं है, इस बात का विशेष ध्यान रखेंगे। नाक से अगर आपने सांस को खींचा तो पानी आपके सर पे चढ़ेगा जो कि आपको दिक्कत करेगा, नुकसान करेगा। तो आपको क्या करना है, सांसों को रोकना है। जब भी सांस लेना है तो मुंह खोल के रखना है और मुंह से ही सांस को लेना छोड़ना है, और नाक से सांस को लेना छोड़ना बिल्कुल नहीं है। और पानी डालिए तो दूसरे तरफ से पानी घूमकर जो है दूसरे नाक से बाहर गिर जाएगा। और ये आपका जो नेसल पैसेज है और प्लस जो साइनसेस हैं, जो कभी कभी यहाँ पे दर्द वगैरह होता है ना, यहाँ पे ये सारे हिस्से जो हैं यहाँ पे साइनस होता है, यानी छोटे छोटे गड्ढे जैसे होते हैं हड्डियों में। तो वहाँ पे जो है टॉक्सिक फ्लूइड्स या कुछ गंदगी भर जाती है, तो यहाँ पे कभी कभी दर्द होता है, ठीक है, इन एरियाज़ में। तो ये भी जो है साथ में साफ़ होंगे उसके। तो
साइनस की जो समस्या होती है जिनको, उनको भी इसमें आराम मिलेगा। और जिनका नेज़ल कंजेशन है, नाक जाम है, उनको भी बहुत राहत मिलेगी। और सांस लेने में दिक्कत है, उसमें भी आराम मिलेगा। तो इस तरह से दाहिनी नासिका से जो है आपको जलनेती करनी है, फिर गर्दन को दूसरी तरफ झुकाना है, आगे झुके हुए, ठीक है। और फिर बाईं नासिका से जल को डालना है, नमक पानी का जो आपने तैयार किया था घोल, गर्म पानी के, हल्के गर्म पानी का, उसको बाईं नासिका से डालना है दाहिनी तरफ से। तो दोनों तरफ की नासिका जो है आपकी साफ़ हो जाएगी, क्लीन हो जाएगी। और सर्दी जो खांसी वगैरह आ रही है, जुकाम हो रहा है, उससे आपको बहुत आराम मिलेगा। अगला मेथड है सूत्र नीति का। सूत्र नीति में क्या होता है, कॉटन की नीति आती है, आपको मार्केट से जो है परचेज़ करना पड़ेगा उसको। तो आप वो ख़रीद लीजिए, या फिर अगर कॉटन की नहीं मिलती है तो आप कैथेटर 0 नंबर का जो कैथेटर होता है, आप उसका रबड़ का कैथेटर आता है, सर्जिकल की दुकानों में मिल जाएगा। तो मेडिकल या सर्जिकल की जो दुकानें होती हैं वहाँ पे वो मिलता है आसानी से। तो आप 0 नंबर के कैथेटर को लेके जो है अपनी दाहिनी नासिका में डालिए और उसको पीछे मुंह ऊपर करिए, मुंह खोल लीजिए और नाक से डालते जाइए, डालते जाइए, डालते जाइए। तो वो अंदर मुंह में बहुत पीछे जो है एक जगह से निकल आता है, ठीक है। तो उसको जो है 2 उंगलियां डाल के या 20 की 2 उंगलियां डाल के पकड़ के खींच लीजिए, और फिर थोड़ी देर जो है 2 से 4-5 बार जो है उसको आगे पीछे चलाइए नाक से। तो वो जो है आपके जो नेसल पैसेज का जो पीछे का हिस्सा है वहाँ तक जो है माउथ का वो पूरा क्लींज करता है। जो कफ जमा होता है जिसकी वजह से जुकाम सर्दी खांसी बनी रहती है, उसको जल्दी से बाहर निकालने, साफ़ करने का काम करता है, जिससे आपको जल्दी से आराम मिल जाता है। तो यही दाहिनी नासिका से करना है सूत्र नीति, और यही बाएं नासिका से करना है सूत्र नीति। दोनों तरफ से 5-5 बार आगे पीछे करके उसको क्लींज करेंगे, साफ़ करेंगे। उसके बाद जो है अगली जो क्रिया है वो है आप कर सकते हैं कुंजल क्रिया, या फिर इसी को बोलते हैं वमन धोती, ठीक है। ये कैसे करना है, इसके लिए आप जो है एक भगोने में पानी गर्म करिए, लगभग 3.5 लीटर पानी गर्म करिए, और उसमें लगभग 10 ग्राम जो है वो नमक मिलाइए, या फिर थोड़ा सा ज़्यादा मिला सकते हैं, 30 ग्राम के करीब जो है, 30 ग्राम के करीब जो है भी नमक मिला सकते हैं। इतना अधिक से अधिक नमक मिलाना है आपको, ठीक है। तो इतना नमक मिलाने के बाद जो है पानी को पूरा अच्छे से घोलिए, मिलाइए, नमक पानी अच्छे से मिक्स हो जाए। और पानी कैसा हो, गर्म पानी हो, इतना कि आप पी सकें उसको। बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, ल्यूक वार्म होना चाहिए, यानी हल्का कुनकुना पानी होना चाहिए। और इतना भी कम गर्म नहीं होना चाहिए कि आप जल्दी से वो ठंडा हो जाए, आपके पीते पीते ही ठंडा हो जाए। तो इतना गर्म रहे कि जितने में आप पूरा पी सकें उतनी देर तक वो गर्म रहे। तो इस पानी को लेना है और एक गिलास लेना है, और उकड़ू बैठ कर जो है ज़मीन पे बैठ करके, जैसे लैट्रिन जाते वक्त लैट्रिन में बैठते हैं, जो देसी स्टाइल की लैट्रिन है वहाँ पे जैसे बैठते हैं, वैसे ही ज़मीन पे बैठना है। और आपको गिलास से पानी भरते जाना है और पीते जाना है लगातार बिना रुके, ठीक है। रुकना बिल्कुल भी नहीं है, आराम से तुरंत जल्दी जल्दी जो है पीते जाना है। जितना पी सकते हैं अधिक से अधिक, जितना आप अधिक से अधिक पिएंगे उतना ही अच्छा आपका जो है कुंजल होगा। तो इसको पीते जाइए। अगर आप पूरा पानी ख़त्म कर लेते हैं, सारा पी जाते हैं, तो बहुत अच्छा। आपको पेट पे बहुत दबाव, प्रेशर, भार लगेगा, लेकिन ये कुछ देर के लिए होगा। जैसे ही आप पानी को बाहर निकाल देंगे, तुरंत जो है वो दबाव, जो प्रेशर, जो अनइजीनेस है, वो तुरंत रिलीज़ हो जाएगा, आपको तुरंत आराम मिल जाएगा। तो इस पूरे पानी को पीजिए, जितना अधिक से अधिक पी सकते हैं पी लीजिए। और उसके बाद जहाँ आपको आपका बेसिन हो या जहाँ पे आप वोमिटिंग कर सकते हो, उस जगह पे जाइए और अपनी 2 उंगलियां निकालिए और उसको मुंह में डालिए, बार बार चलाइए आगे पीछे, ठीक है। ध्यान रखिएगा कि आपकी नाखून कटे हुए हों, ताकि आपको जो है अंदर उंगली डालने पे आपको लगे, चोट नहीं लगे, ठीक है। इस चीज़ का ध्यान देना है आपको। तो ये करिए, जिससे कि आपका जो पानी आपने पिया है, ये सारा पानी जो है कफ, गंदगी जो अंदर जमा था, नमक क्या करता है, नमक सारी गंदगियों को खींच लेता है, सोख लेता है। इसको बोलते हैं कि ये ऑस्मोसिस एक प्रोसेस होती है, जिसमें से ये पानी को जो है अंदर जो गंदा आपकी गंदगी रहती है, पानी के साथ जो है वो गंदगी पानी में मिल जाती है, और ये सारा जो है बाहर जो है पानी के साथ जो है आपके गंदगी निकल जाएगी उल्टी करने पे, ठीक है।
तो ये प्रोसेस जो है करनी है आपको, उंगली डालनी है और पानी को उल्टी करना है, यानी बाहर निकाल देना है। तब तक आपको निकालना है जब तक कि कफ का एक तार बन रहा है, लार बन रही है आपकी कफ की आखिरी तक, जब तक पूरा पित्त तक, पीला पीला पानी तक पूरा सारा न निकल जाए, जब तक लगे कि आपको अब एक बूंद भी पानी और नहीं निकल सकता। बार बार उंगली डालने पर भी पानी अब नहीं निकल रहा है, तब समझिएगा कि पूरा पानी निकल चुका है। ठीक है, तो ये इस तरह से जो है आपको कुंजल क्रिया करनी है। उसके बाद जो है थोड़ा आगे झुकिए और जैसे कपालभाति में करते हैं, सांसों को पूरा बाहर झटके से छोड़िए 60 बार। फिर दाहिनी तरफ गर्दन करिए, ठीक है, और नीचे झुकिए कमर से, और फिर दूसरी तरफ से ऐसे 60-60 बार जो है तीनों तरफ से करिए, ताकि जो पानी नाक में चला गया हो, रह गया हो, वो इस झटके के प्रेशर से जो है वो पूरा बाहर निकल जाए। ठीक है, तो ये प्रोसेस हो गई कुंजल क्रिया की। अब अगली चीज़ है लघु शंख प्रक्षालन। ये अगर आप कर सकते हैं तो करिए, नहीं तो किसी जानकार व्यक्ति जो योगा से संबंधित रखता हो उससे जो है उसके अंडर में रह के जो है ये प्रोसेस उसके सामने आप कर सकते हैं। ये प्रोसेस कैसी होती है, एक छोटा सा आइडिया आपको दे देता हूँ। इसमें जो है आप पानी पीते हैं, जैसे नमक पानी आपने बनाया था ना, वैसा ही सेम पानी जो है आप पीते हैं, और कुछ एक्सरसाइजेज होती हैं 5 तरीके की, वो आप करते हैं। पानी पीते हैं फिर एक्सरसाइज करते हैं, पानी पीते हैं फिर एक्सरसाइज करते हैं। ये क्रिया बार बार रिपीट करते रहते हैं आप, तब तक जब तक कि आपको लेटरिन या मोशन जो है ना लग जाए, और जब लगे तो आप जाइए, और ये क्रिया जो है लेटरिन बाथरूम के पास में ही करनी चाहिए, ताकि आपको ये बहुत तेज़ प्रेशर आता है, जब आता है तो आप तुरंत जो है जा सकें, ठीक है, निवृत्त हो सकें, अपने मल को त्याग सकें। तो ये आपको करना होता है। इसमें जो 5 आसन होते हैं वो इस तरह से होते हैं: ताड़ासन, तिर्यक ताड़ासन, तिर्यक भुजंगासन, कटी चक्रासन और शंखासन, या फिर उसी को उदरकर्षण आसन बोलते हैं। तो इस तरह से जो है 5 आसन जो है ये करने होते हैं। इसके बाद जो है आप ये करते हैं, और उस दिन जो है आप जो है कुछ खाते पीते नहीं हैं, सिर्फ आप खिचड़ी जो है, एक सादा खाना जो है खिचड़ी के तौर पे, वही आप जो है खाते हैं दोपहर के और शाम के वक्त जो है। फिर दूसरे दिन से आप थोड़ा थोड़ा जो है अपने पुराने डाइट पे आ सकते हैं। पहले थोड़ा फल लीजिए, फिर हल्की सब्जियां लीजिए, और इस तरह से जो है फिर आप अनाज पे धीरे धीरे आ सकते हैं। तो ये प्रोसेस होती है। ये एक हैवी जो है क्लींजिंग प्रोसेस है। इसमें जो है आपका मुंह से लेके पूरा डाइजेस्टिव ट्रैक्ट जो है क्लीन हो जाता है। तो ये बहुत सारी बीमारियों में आपको फ़ायदा पहुंचाता है, इंक्लूडिंग आपकी सर्दी और खांसी में। तो ये प्रोसेस जो है इस तरह से लघु शंख प्रक्षालन की पूरी होती है, और इसमें जो है 2 दिन तक लगभग आपको इस चीज़ को, प्रोसेस को ध्यान देना है कि ये करना है। और लेटरिन कब तक करनी है? जब तक कि जो पानी आप पी रहे हैं, ट्रांसपेरेंट जो पानी आपको पी रहे हैं, तब तक ये प्रोसेस करनी, जब तक वही पानी जो है नीचे से आपके मल से जो है वही पानी जो है न निकलने लगे, तब तक ये जो पानी पीने और एक्सरसाइज करने की प्रोसेस है वो बार बार रिपीट होती रहेगी। जैसे ही जो पानी आपने पिया है, अगली बार जो है मल जब करने जाएं आप, तब वही सेम पानी नीचे से निकल आए, तब समझिएगा कि आपकी क्रिया जो है पूरी हो गई है। इस क्रिया में थकावट भी लगती है काफ़ी, तो बहुत कमज़ोर, पतले दुबले ऐसे क्रिस व्यक्ति जो है इसको अवॉइड करें, ना करें। जो हेल्थी हों, ठीक हों, थोड़ा जो इस थकावट को सह सकते हैं, तो वही करें। अच्छा, इसमें एक चीज़ ध्यान देने वाली, कई बार बहुत ज़्यादा किसी को हैवी कॉन्स्टिपेशन होता है। जनरली ये कॉन्स्टिपेशन को भी ठीक करने की ही एक प्रोसेस है, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि पानी बाहर नहीं निकलता है, पानी पीते जाते हैं, एक्सरसाइज भी करते हैं और फंस जाता है मामला। तो इसमें जो है घबराने की कोई बात नहीं है। इसमें एक प्रोसेस होती है एनीमा की जब प्रोसेस करेंगे हम, तो वो जो है उससे जो है वो पानी निकल जाएगा, ठीक है। तो ये घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी कोशिश करें कि जो इसका जानकार हो, इसका समझदार हो, उसके अंडर में रह के ही ये प्रोसेस पहली बार आप जो है करें।
उसके बाद आता है हमारा अगला विधि। इसमें जैसे आप कर सकते हैं कि आप कर सकते हैं सूर्य नमस्कार कर सकते हैं, ठीक है। ये भी आपको सर्दी और खांसी में बहुत राहत पहुंचाएगी। आप धूप में जाइए, जहाँ सूर्य देवता का सीधा प्रकाश आप पे पड़े, वहाँ पे आप जाके सूर्य नमस्कार जो है क्रिया वो करें। सूर्य नमस्कार अधिकतम लोग जानते ही हैं, उसमें कुछ आसन होते हैं वो करना होता है। इसका भी वीडियो जो है मैं अपने पेज पे पोस्ट कर दूंगा, आप देख सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद जो है आप भस्त्रिका प्राणायाम कर सकते हैं। भस्त्रिका प्राणायाम यानी सांसों को भरना और छोड़ना बिना सांसों को रोके। 2.5 सेकंड में सांस को भरना है, 2.5 सेकंड में ही सांस को बाहर निकाल देना है बिना सांसों को रोके। एक बार देखेंगे, फिर आप इसको कर सकते हैं। आंखें बंद करिए। इस तरह से आप 5 सेकंड में सांस को भरना है, छोड़ना है, सांसों को रोकना नहीं है। ना तो बहुत लंबा खींचना है देर तक, ना तो बहुत जल्दी छोड़ देना है। एकदम लगभग 2.5 सेकंड का जो है टाइम होना चाहिए आपका। 2.5 सेकंड में सांस को अंदर भरिए, 2.5 सेकंड में ही सांस को बाहर छोड़ दीजिए। तो ये हुआ कपाल भस्त्रिका प्राणायाम, ठीक है। तो ये भस्त्रिका प्राणायाम आप कर सकते हैं। उसके बाद फिर आखिरी जो चीज़ है वो ध्यान देने वाली ये है कि आप रेस्ट करिए। जब आपको खांसी और सर्दी का समय आपका चल रहा हो तो उसमें जो है रेस्ट जो है बहुत इम्पॉर्टेंट पार्ट होता है। तो आपको रेस्ट करना चाहिए ताकि शरीर जो है अधिक से अधिक जो है आपका जो खून है वो आपको इस्तेमाल हो सके, अधिक से अधिक आपको खांसी और सर्दी से जो है छुटकारा दिलाने में। अगर आप और किसी काम में ज़्यादा बिजी रहते हैं तो खून जो होता है आपका शरीर का, आपको उस चीज़ काम करने में मदद करता है। तो जो शरीर का जो बायोलॉजिकल फंक्शन है वो जो ठीक करने वाली हीलिंग प्रोसेस है वो डिस्टर्ब हो जाती है। तो इसमें रेस्ट का भी बहुत महत्वपूर्ण मतलब असर होता है। तो योग निद्रा एक तरीका बताया था आपको जिसमें आपका बॉडी रेस्ट में जाता है और आप सोते भी नहीं हैं। तो वो भी एक तरीका है रेस्ट करने का, और आप नॉर्मली भी रेस्ट कर सकते हैं, यानी आराम कर सकते हैं। तो इस तरीके से खांसी और सर्दी की हमारी जो ये सीरीज़ थी वो ख़त्म होती है आज। इसमें जो है मैनेजमेंट के 2 पार्ट के वीडियोज़ हैं जो कि मैंने बताया है आपको पहले, खाने और ना खाने से संबंधित। और अब ये जो है कुछ और अलग से जो है तरीके क्या क्या अपना सकते हैं जिससे जल्दी से खांसी और सर्दी से जो है हम निजात पा सकते हैं। तो आशा करता हूँ यह वीडियोज़ आपको अच्छे लगे होंगे। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, कुछ पूछना है तो कमेंट करिए और वीडियो को शेयर करिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये जानकारी पहुंच सके। इसमें जो चीज़ें आपको नहीं समझ में आई है उसका वीडियो पेज पे मैं डाल दूंगा, तो आप दोबारा से उसको आप जाके वहाँ पे पेज में देख सकते हैं। तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए और शेयर करना मत भूलिए। बहुत बहुत धन्यवाद। आज की वीडियो जो है यहीं ख़त्म होती है और फिर मिलते हैं अगले नए मेडिकल टॉपिक के साथ जो कि आपके लिए बेनिफिशियल होगी। सो कीप वॉचिंग दिस एंड स्टे कनेक्टेड विथ मी। थैंक्स।